तो नमस्कार दोस्तों, राजा बाबू नईसराय यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का एक और नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम कश्मीर के कुछ नज़ारे देखेंगे और कहां से देखेंगे, हम देखेंगे दोस्तों जम्मू से लेकर सोनमर्ग तक के बीच में। ये एक मेरी छोटी सी रोड ट्रिप थी जो कि मैंने 2019 में कंप्लीट की थी। यदि आपको इसके पूरे वीडियो देखना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, तो मैं आपको इस सीरीज़ के पूरे वीडियो भी अपलोड कर दूँगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कश्मीर के कुछ बेहतरीन नज़ारे।